एलेक्स सिर्फ एक दवा है जिसका उपयोग सामान्य सर्दी और खांसी के इलाज में किया जाता है। ये खांसी और सामान्य सर्दी के लक्षणों जैसे बहती नाक, भरी हुई नाक, छींकने, आंखों से पानी आना और कंजेशन या घुटन से त्वरित राहत प्रदान कर सकता है। आमतौर पर यह गले में खरखरेपन से जुड़ा होता है और यह जुकाम, फ्लू, एलर्जी। एलेक्स सिर्फ सूखी और खुश्क खांसी को दबाता है। ये दवा एलर्जी के लक्षणों जैसे आंखों से पानी आना, छींक आना, नाक बहना या गले में खराश से राहत देगी और आपकी दैनिक गतिविधियों को अधिक आसानी से पूरा करने में मदद करेगी। एलेक्स सिर्फ 3 दवाओं का मिश्रण है: फेनिलएफ्रिन, क्लोरफेनिरामाइन मैलेट और डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड।